हेलो दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों। इस वीडियो में आप लोग ये सीखें, जैसे कि ये मशीन है और इस मशीन को हम चला रहे हैं, मशीन सही चल रही है, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है। जैसे कि ये जो दंतराल है और इसमें ये पल्ले है, यहाँ देखिए इस तरह से कर रहे हैं तो यहाँ देखिए ये बहुत ज़्यादा इसमें पल्ले बता रहे हैं। तो इससे प्रॉब्लम क्या होगा? इससे प्रॉब्लम यही होगा, जब आप सिलाई करेंगे तो आपका कपड़ा बिल्कुल सीधा नहीं खींचेगी और इसकी वजह से मशीन आवाज़ भी करेगी, क्योंकि ये जो चिमटी है इसका नट ढीला हो चुका है। और यहाँ पर इस तरह से हम दिखा देते हैं आपको। इस तरह से यहाँ देखिए कितना ज़्यादा ये इसमें पल्ले बता रहे हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें ये पल्ले बता रहा है तो मशीन आवाज़ करेगी। सिलाई करेंगे तो कपड़ा बिल्कुल सीधा नहीं खींचेगी, कभी इधर जाएगी, ठीक है। तो इस वीडियो में आप लोग ये सीखेंगे कि अगर इसमें पल्ले है तो इसको कैसे सही करेंगे, कैसे बनाएंगे। इस वीडियो में हम आपको बहुत आसानी से बताने वाले हैं। तो वीडियो देखिए, वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जो लोग नए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए बहुत आसान है। इसको सही करने के लिए आप क्या करेंगे, इसको सही करने के लिए ये जो चंगुल शाफ्ट है इसको निकालना पड़ेगा, तभी ये आपका सही होगा। लेकिन हम कोशिश ये करेंगे कि यहाँ से अगर सही हो जाता है, अगर आप यहाँ से अगर आप पाना लगा कि इसको सही करना चाहें तो कर सकते हैं, कोशिश करते हैं। अगर यहाँ से हो जाता है तो सही है, अगर यहाँ से नहीं होगा तो इसको सही करने के लिए हमको क्या करना होगा, इस दंतराल को खोलना पड़ेगा, ठीक है। इस दंतराल को खोलने के बाद इसको खोलेंगे और ये जो नीचे वाला ये जो लट है इसको पूरा बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद इसको सही करेंगे। तो देखिए क्या करते हैं हम, सबसे पहले तो इसमें 8-9 का पाना लगा के यहाँ से पहले कसेंगे, इसको खोलेंगे और उसके बाद इस पेच को टाइट करेंगे। अगर हो जाता है तो सही है, अगर नहीं होगा तो इस दंतराल को खोलेंगे और उसके बाद इस लट को पूरा बाहर हम निकालेंगे। देखिए अगर हम इस पाने को यहाँ से इस नट में लगाते हैं और यहाँ से लगा के ऐसे खोल के इसको सही करने की कोशिश करेंगे तो नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे ये बहुत प्रॉब्लम होगा। यहाँ पे बिल्कुल इसका अच्छे से जगह नहीं मिल पाएगा। खुलने के लिए तो खुल जाएगा लेकिन इसको टाइट करते समय नहीं होगा टाइट, कि ढिलाई नट ये रहेगा आपका। तो सबसे बेहतर यही रहेगा, हम यही कहेंगे कि आपको ये जो दंतराल है इस दंतराल को खोल लीजिए, ये दोनों पेचों को खोल के दंतराल को बाहर निकालिए। उसके बाद इस लट को आप बाहर निकालिए। उसके बाद इसको बिल्कुल आसानी से जो इसमें ये पल्ले है इसको सही कर लीजिए। तो सबसे आसान तरीका यही है। तो चलिए इस दंतराल को हम खोलते हैं और उसके बाद इसको बाहर हम निकालते हैं। इस दंतराल को ऐसे आसानी से, बिल्कुल आसानी से खोल देना। यहाँ देखिए अगर इस तरह से नहीं खुल रहा है तो टेंशन नहीं लेना है, यहाँ पे आपको आयल छोड़ देना है। और उसके बाद इस तरह से अगर आप खोलते हैं, अब इस तरह से खोलते हैं, ऐसे दबा के खोलते हैं तो ये टूट सकता है। तो आप क्या करेंगे, इस तरह छोटा वाला स्क्रू ड्राइवर ऐसे इसको लगा के ऐसे नीचे सपोर्ट करके, नीचे से ये सपोर्ट लगा के उसके बाद इस तरह से आप इसको खोल सकते हैं। ये देखिए ये आपका खुल गया एक पेच। इस तरह से ऐसे सपोर्ट लगाना है, ठीक है। इसको मतलब इस तरह से लगा के ऐसे इसको ऐसे दाबना है कि ये जो दंतराल है आप नीचे से ऐसे जब ऐसे दाब खोलेंगे तो ये ना टूटे, इसलिए स्क्रू ड्राइवर छोटा वाला लगा लीजिए। ये खुल गया। अब आपको यहाँ पे इसको क्या करना है, इसको ऐसे नचा देना है। ऐसे नचाने के बाद यहाँ पे ये जो पेच है इसको भी खोल लीजिए। ये देखिए ये आपका खुल गया आसानी से। अब ये आसानी से खुल गया तो अब आप क्या करेंगे, मशीन को ऐसे करेंगे, इसको आप खोलेंगे तो 10-11 का पाना लगेगा, तो इसमें 10 नंबर पाना लगा के इसको आसानी से ऐसे खोल देंगे। देखिए ये खुल गया। अब आपको इसको खोलना है तो 14-15 का पाना इसमें लगाइए। यहाँ से इसको भी 14-15 का पाना लगा के इसको खोल लीजिए। ये देखिए खुल गया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसको आसानी से ऐसे इसको निकाल लीजिए। यहाँ देखिए ये आपका अभी भी नहीं निकल रहा है। यहाँ देखिए ये निकल गया इतना। अब हम इसको कोशिश करते हैं ऐसे निकालने के लिए, लेकिन ये नहीं निकल रहा है। हमको ऐसा लग रहा था कि अगर हम इस दंतराल को खोल देते हैं तो ये आपका निकल जाएगा, लेकिन ये आपका नहीं निकल रहा है। यानी कि ये जो चंगुल शाफ्ट है ये आपका रोक रहा है, जो चंगुल शाफ्ट है ये इसको रोक रहा है, इसलिए ये नहीं निकल सकता है। अब इसको निकालने के लिए, इस लट को निकालने के लिए इस चंगुल शाफ्ट को भी आपको खोलना पड़ेगा। तो टेंशन नहीं लेना है, यहाँ से आसानी से इसको भी खोल लेना है। यहाँ से 10-11 का पाना लगाइए, 10-11 का पाना इसको लगाइए और इस झोले को निकालिए और इस पिन को निकालिए, इसको बाहर कर दीजिए, ठीक है। इस तरह से देखिए खुल गया। अब आपको इसको भी खोल देना है। देखिए खुल गया। ये जो पिन है, पिन को निकाल दीजिए ऐसे। ये देखिए ये पिन भी निकल गया। अब इसको इस चंगुल शाफ्ट को ऐसे बाहर
निकाल लीजिए। ये देखिए कितना आसानी से हो गया। ये देखिए अब ये जो आपका लट है, ये बड़ा वाला लट ये निकल गया। अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे ये जो पले है, इसमें ये पले है, यहाँ से नट को हम टाइट कर देंगे। तो इसमें हम लगाते हैं ये 10 नंबर का पाना, इसको पहले हम टाइट करते हैं, टाइट है, और यहाँ से इसको खोल के इसको हम टाइट कर देंगे। ऐसे खोलना है और यहाँ से इस तरह से इसको टाइट कर देना है और यहाँ से इस नट को फंस देना है। यहाँ देखिए ये आपका बिल्कुल फ्री है और इसमें हल्का हल्का पले होना चाहिए, ज़्यादा पले नहीं। तो अभी ज़्यादा पले है तो इसको नट को खोलना है और यहाँ से ऐसे करके इस तरह से पकड़ के और इस नट को थोड़ा सा और टाइट हम करते हैं। ये देखिए ये आपका हो गया। अब इसको पूरा फुल इस नट को हम टाइट कर देंगे। यहाँ देखिए ये आपका पूरा फुल नट टाइट हो गया। अब ये आपका बिल्कुल सही हो गया। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये जो चिमटी है इसमें बिल्कुल हल्का हल्का पले होना चाहिए, ज़्यादा पले नहीं होना चाहिए और इसको ये जाम नहीं चलना चाहिए। यहाँ देखिए ये बिल्कुल फ्री है, ऐसे ये बिल्कुल फ्री ऐसे चलना चाहिए, ये जाम नहीं चलना चाहिए। अगर जाम चलेगी, अगर इस तरह से अगर ये जाम होगा तो इसको मशीन में लगाने के बाद मशीन को चलाएंगे तो मशीन भी जाम चलेगी। इसलिए इसको आपको जाम ज़्यादा नहीं करना है, इस तरह से फ्री होना चाहिए और इसमें ये ज़्यादा पले इस तरह से नहीं बताना चाहिए। ठीक है, हो गया। अब आपको देखिए कितना आसानी से हो गया। इसके लिए केवल हमने ये 10-11 का पाना लगाया, ये 10 नंबर का। अब ये हो गया। अब इसको आसानी से मशीन में से लगा दिए, जिस तरह से हमने खोला था सेम आसानी से इसी तरह से मशीन में इसको लगा देना है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसको इस तरह से ऐसे लगाते हैं और यहाँ से इस सेंटर पे इसको टाइट कर देना है। देखिए ये हो गया। यहाँ से इस नट को टाइट कर दीजिए। इसमें ऐसे चेक कर लेना, ऐसे फ्री होना चाहिए और इसमें ये पले ज़्यादा नहीं होना चाहिए, हल्का हल्का पले होना चाहिए, बस ये जाम ना हो। ये देखिए ये सही है। अब आपको क्या करना है, अब ये सही है तो इस नट को टाइट कर देना है और यहाँ पे ये सही है। अब इसके बाद ये जो चंगुल शाफ्ट है, इस चंगुल शाफ्ट को आसानी से ऐसे लगा देना है। ये देखिए ये चंगुल शाफ्ट लग गया। क्या करना है, ये जो चंगुल है ये ना ही ऊपर रहेगा, ना ही ऐसे रहेगा, ना ही ऐसे रहेगा, ये बिल्कुल ऐसे नीचे रहेगा, इस तरह से नीचे रहेगा। और उसके बाद ये जो है इसको बिल्कुल ऐसे सीधा होना चाहिए, इसको बिल्कुल ऐसे सीधा होना चाहिए। अगर इस तरह सीधा नहीं रख सकते तो ये पिन का सेंटर लेके ऐसे पिन का सेंटर लेके ऐसे इसको दाब के इसको हथौड़ी से ठोक दीजिए ऐसे। ठीक है, इस तरह से कर देना। आपको इस पर नहीं मारना, अगर आप इस पर अचानक से मार देते हैं तो ये जो संतरी टूट जाएगा, इसलिए सावधानी से, ध्यान से। ठीक है, ये देखिए हो गया। यहाँ देखिए ये जाम हो गया तो हल्का सा इस पर हथौड़ी मारेंगे, ये आपका ये फ्री हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, ये जो पिन है इस पिन को आसानी से ऐसे इसमें लगा देना है। देखिए हो गया, पिन लगा दी। अब ये जाम हो गया तो यहाँ से हल्का सा ऐसे मारेंगे हम, तो ये आपका यहाँ देखिए यहाँ पे ये जाम हो गया इतना ज़्यादा, तो यानी कि ये जो पिन है, ये पिन को लगाते समय हमने थोड़ा सा गलती कर दिया। इस पिन को लगाते समय हमने गलती कर दिया, तो क्या करेंगे हम, इस पिन को फिर से निकालेंगे और इसको इस तरह से ऐसे लगाएंगे। ये देखिए ये जाम हो रहा है पिन लगाने के बाद, तो जाम हो रहा है तो इस पिन में कमी है, पिन को हम इस तरह से लगाएंगे। देखिए ये आपका हो गया। पिन लगाने के बाद मशीन जाम हो रही है तो टेंशन नहीं लेना, ये जो टोपन है इधर से टोपन से हल्का सा लगा कर ऐसे मार देंगे तो ये आपका फ्री हो जाएगा। ये देखिए ये आपका फ्री हो गया यहाँ पे ऐसे, या फिर इस पे हल्का से मार देंगे तो ये आपका फ्री हो जाएगा। ये देखिए ये सही है। इस पे हथौड़ी मार देना है, आप देखिए ये आपका बिल्कुल फ्री हो गया। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये इसमें पले नहीं है और आपने पिन लगा दिया, पिन लगाने के बाद इसमें पले नहीं है और आपको ऐसा लगता है कि ये अभी भी हल्का हल्का जाम है, तो आप क्या करेंगे, आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे टोपन लगाना है इस तरह से और ऐसे हथौड़ी इसमें मार देना। ये देखिए इसमें पले आ चुका है। ठीक है, इस तरह से सही लाएंगे तो ये पले आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, ये जो आपका झूला है, झूले को आसानी से ऐसे लगा देंगे, जिस तरह से पहले लगा हुआ था
सेम इसी तरह से झूले को हम लगा देंगे यहाँ पे। देखिए इसमें देखना है, इसमें ज़्यादा पल्ले नहीं होना चाहिए और ज़्यादा जाम भी नहीं होना चाहिए। सही है, इस तरह से ऐसे चेक करना है और करें। सही है। अगर आपको ऐसा लगता है इसमें ये ज़्यादा भी पले है, हल्का हल्का पले है, तो आप क्या करेंगे, यहाँ से ये 14 नंबर का पाना यहाँ पे लगाएंगे, इसको खोलेंगे और यहाँ से इस पेज को हल्का सा टाइट करेंगे और यहाँ से इसको टाइट करेंगे। ये देखिए ये आपका सही हो गया। अब इसमें आपको दिमाग नहीं लगाना है, ये जो संतरी है इसको ऊपर लाना है और इसको अब टाइट कर देना है। तो इसको हम ऐसे टाइट कर देते हैं और ये आपका हो गया। ये जो नट है, नट को ऐसे लगा, नट है इसको, इस नट को ऐसे इसमें लगा दीजिए। 11 नंबर पाना से इसको आप टाइट कर दीजिए। यहाँ पे इसको पूरा फुल पहले टाइट करना है, उसके बाद यहाँ से ढीला करना है और यहाँ पे बिल्कुल ऐसे देखना है, इसमें हल्का हल्का सा ये पले होना चाहिए। ये देखिए पले है हल्का हल्का। उसके बाद इस नट को ऐसे टाइट कर दीजिए। ये देखिए यहाँ पे देखिए ये आपका हो गया। अब इसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ देखिए, यहाँ देखिए ये चिमटा वाला पेच कसना है, तो इसको हम आसानी से इस तरह से इसको भी हम कस देंगे। यहाँ से इसको ऐसे लगा के इसको 11 नंबर, यहाँ पे 10 नंबर पाना से इसको आप टाइट ऐसे कर देना है। यहाँ देखिए ये यहाँ पे देख सकते दोस्तों, ये आपका हो चुका। अब हम इस मशीन को चला रहे हैं, तो अभी ये मशीन बिल्कुल फ्री चल रही है और बिल्कुल हल्की चल रही है। अब इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल सही है। इसमें प्रॉब्लम यही था कि ये जो चिमटी है इसमें ये बहुत ज़्यादा पले इस तरह से हम कर रहे थे, तो ये पले बता रहा था। अब देखिए अभी ये आपका बिल्कुल सही हो चुका है। तो इस तरह से आप लोग बहुत आसानी सही कर सकते हैं, बना सकते हैं। अब हम इसमें क्या करेंगे, ये जो आपका दंतराल है इसको हम आसानी से इसमें मशीन में लगा देंगे। इस तरह से पहले ये दोनों पेचों को दंतराल में ऐसे फंसा लेना है। इस तरह दोनों पेच को दंतराल में फंसाने के बाद इसको आसानी से ऐसे टाइट कर देना है। 2 चूड़ी इधर का कसना है, उसके बाद इधर का कसना है और ये आपका दंतराल भी कसा गया, हो गया। अब देखिए पहले क्या था, इसमें पहले प्रॉब्लम यही था कि इस दंतराल को ऐसे हम ऐसे आगे पीछे कर रहे थे, तो इसमें ये बहुत ज़्यादा ये पले बता रहा था। अब ये पले इसमें नहीं बता रहा। तो भाई इस तरह से आप लोग बहुत आसानी सही कर सकते हैं, बना सकते हैं। जिस तरह से हमने इसको खोला है, जिस तरह से इसको टाइट किया है, सेटिंग किया है, इस तरह से आप लोग बना सकते हैं। ये आपका हो गया। अगर आपको ये जानकारी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। जो लोग नए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।